वाह भाई वाह, ये देखिए अब जहाँ पर ये आ रहे हैं ना लोग हैं, वहाँ से रास्ते से आ रहे हैं। बढ़िया। मस्त मज़ा आ गया भाई। आज का ट्रैक ना 22 फरवरी का करोल टिब्बा सोलन वाला ट्रैक बहुत ही उम्दा ट्रैक है, एकदम से मज़ा आ गया। और ऊपर से नंगे पाँव चल के तो और ही मज़ा आ गया। मस्त एक्यूप्रेशर, मस्त अर्थिंग। मैं तो पहली बार सोलन में आया, बढ़िया। मज़ा आ गया। फिर कैसा लगा आपको सब कुछ? बहुत ही बढ़िया लगा, हवा पानी